ले सलमान भाई नया गाड़ी खरीदा भाई, तू चला। तो देख भाई कैसा दोस्त है, देख ले नया गाड़ी खरीदा। दोस्त ठीक के है लिए तो सब। चल भाई। तो देख रहा है मेरा दोस्त गाड़ी लेके आया, नया गाड़ी देख लीजिए। तो अभी हम चला के देखने वाले कैसा गाड़ी। तो भाई हमको चलाने नहीं आता भाई, ठीक है ना। कहीं पूछताछ कहीं कुछ हो जाएगा मत बोलना, हॉस्पिटल गेट पहुंच जाए। चल भाई इधर आ। देख भाई मेरा दोस्त आया आई लव मिदनापुर दोस्त में। के लिए तो सब है, चलो। तो देखिए अभी हम स्टार्ट नहीं हो रहा भाई। ये देख क्या। वो नहीं मालूम था भाई। चल भाई अब हॉस्पिटल गेट लेके जा रहा है उसको। भाई कुछ हो जाएगा, तुमने भर्ती कर देना hospital एकदम में। जरूर जरूर। अब मेरा दीदी तो देख सकता आपको। हाँ हाँ। चल भाई आ रहा भाई, अल्लाह हाफिज़।